बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू कुकिंग विद SSB यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं एक आसान कुकिंग चैनल जिस पर आपके साथ शेयर की जाती हैं बहुत ही टेस्टी डिशेस की रेसिपी। तो व्यूअर्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, और ये बिल्कुल फ्री है। जी व्यूअर्स, जो डिश हम आपके लिए आज तैयार करने जा रहे हैं उस डिश का नाम है क्रिस्पी चिकन टोस्ट। ये बहुत ही डिलीशियस आइटम है जो बहुत ही कम टाइम टेकिंग है, और कम टाइम टेकिंग होने के साथ साथ ये इसमें बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल होते हैं। तो आइए इस डिश को अभी तैयार करते हैं। जी व्यूअर्स, इन चिकन टोस्ट की तैयारी क्रिस्पी चिकन टोस्ट की तैयारी के लिए हमें चाहिए सबसे पहले फ्राइंग के लिए ऑयल है। ये तकरीबन हमने ½ लीटर ऑयल रखा है। इसके साथ हमें चाहिए 2 एग्स, और इसके साथ ही ये गाजर है कद्दूकश की हुई, ये तकरीबन ½ कप, और पौना कप बंद गोभी, और एक छोटे साइज़ की प्याज इस फॉर्म में कटी हुई लंबी और बारीक, और इसके साथ ये 2 पीस चिकन के बॉईल करके ये मैंने श्रेड किए हुए हैं। इसके साथ 1 टीस्पून काली मिर्च पिसी हुई, 1 टीस्पून नमक, और 6 स्लाइसिस जो हैं उनको मैंने इस शेप में 12 पीसीस कर लिए हैं। अब इसको हम मिक्स करेंगे और मिक्स करके इसको फ्राई करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब पैन में हम ये ऑयल डालेंगे, और ऑयल डाल के इन चिकन टोस्ट्स को हम डीप फ्राई कर लेंगे।